بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف باء تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابي. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پڑھا کرو کیونکہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کا سفارشی بن کر آئے گا. قرآن مجید قیامت کے دن اللہ کے ہاں بندے کی سفارش کرے گا کہ اللہ یہ بندہ مجھے تیرا کلام مانتا تھا، اسے پڑھتا تھا، اسے سمجھتا تھا، اس پر عمل کرتا تھا، اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی، پھر سمجھ کر پڑھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ قیامت کے دن قرآن جو ہے ہمارے لیے سفارشی بنے. لفظ کی دو اقسام ہمارے سامنے آئی تھی، بامانی لفظ اور بے معنی لفظ. اور ہم نے کہا تھا کہ کیونکہ ہم نے قرآن مجید کا مطالعہ یہاں کرنا ہے، لہٰذا بے معنی لفظ یا بے معنی الفاظ جو ہیں وہ ہمارے اس سلیبس میں شامل نہیں ہوں گے. اور بے معنی لفظ کہتے کسے ہیں؟ ہم اردو میں بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ بے معنی بولتے ہیں، مثلا چائے شائے، کھانا وانا. اب اس میں کھانا اور چائے یہ تو ہمارے بامانی الفاظ ہیں، جبکہ شائع اور وانا یہ الفاظ جو ہیں بے معنی لفظ. عربی زبان میں ہر بامانی لفظ کلمہ کہلاتا ہے. کلمہ کی تین اقسام ہم نے کل پڑھی تھیں، اسم، فعل اور حرف. پھر اس کے بعد اسم کی ڈیفینیشن ہم نے یہ دیکھی تھی کہ اسم کے معنی ہوتے ہیں نام کے. تو اسم نام ہے، کس کا نام؟ کسی شخص کا نام. مثلا زید. اور میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ عربی زبان میں 85% اسماء ایسے ہیں جن کے آخر میں یہ ڈبل حرکت یعنی تنوین آتی ہے. تو جو بھی اسم آپ کے سامنے بورڈ پر آئے گا اس کے بارے میں غالب گمان ہمارا یہی ہوگا کہ یہ اسم جو ہے اس پر تنوین آتی ہے، اور یہ 85% اسماء میں شامل ہے، الا میں اس کے بارے میں آپ کو مزید کچھ بتاؤں. شخص کا نام، جگہ کا نام، جو میں بات کر رہا تھا وہ فوراً میں نے آپ کے سامنے وہ بیان کر دی. مکہ تو جگہ کا نام ہے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس پر تنوین نہیں آئی، تو یہ 85% اسماء میں شامل نہیں ہے. مزید ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں باتیں آپ کو معلوم ہوتی جائیں گی. صفت کا نام، صالح،
सालेहुन, नेक के लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है। फिर किसी चीज का नाम कलमुन। अरबी जुबान में फेल वही कलमा कहलाएगा जिसमें किसी काम का करना या होना जमाने के हवाले के साथ मौजूद हो। जमाने के हवाले से मुराद क्या है, मैं आपके सामने एग्जांपल्स लिखता हूं। देखिए, ये एक लफ्ज है, कलिमा है मारा, और इससे पहले अंडरस्टूड है कि उसने मारा। इस लफ्ज में काम का मफहूम है और वो काम क्या है, मारना। फिर इसी तरह मारता है और इससे पहले अंडरस्टूड है वो, और मारेगा। इन तीनों जगह पर काम का मफहूम जो है वो आपको मिलेगा मारने का। लेकिन काम के मफहूम के साथ एक और चीज आपको पता चल रही है, वो क्या है, जमाने का पता चल रहा है। ये मारा काम के मफहूम के साथ, जमाना माजी का पता चल रहा है आपको, मारता है में, मारना काम के साथ जमाना हाल का, और मारेगा में काम मारना के साथ मुस्तकबिल का आपको पता चल रहा है। जबकि एक लफ्ज है मारना, इस लफ्ज में काम का मफहूम है लेकिन आप देख रहे हैं कि कोई जमाना नहीं पाया जाता। लिहाजा मारा, मारता है और मारेगा, ये तो होंगे फेल क्योंकि इसमें काम के मफहूम के साथ आपको जमाने का पता चल रहा है। जबकि लफ्ज मारना जो है ये फेल नहीं कहलाएगा बल्कि ये इस्म कहलाएगा। बल्कि इस्म की एग्जाम्पल्स में हम एक नाम का इजाफा और करेंगे और वो है काम का नाम। तो इस्म की तारीफ के बाद जो एग्जाम्पल्स हमारे सामने आ रही हैं वो किसी शख्स का नाम जैदुन, किसी चीज का नाम कलमुन, किसी जगह का नाम मक्कातु, कोई सिफत सालेहुन, या काम का नाम भी अरबी जुबान में इस्म कहलाता है। और फिर अब जो है कि मारना की अरबी क्या होती है, वो होती है जरबुन। और ये लफ्ज भी आप उर्दू जुबान में इस्तेमाल करते हैं, उसने जरब लगाई, ठीक है, जरब के माना है मारना के। कलिमा की किस्म हर्फ जो हमने पढ़ी थी वो ये थी कि ये वो कलिमा है जो अपने मानी उस वक्त तक वाजे नहीं कर सकता जब तक ये किसी दूसरे कलिमा के साथ मिलकर ना आ जाए। अब सबसे पहले हम इंशाल्लाह ताला इस्म से आगाज करेंगे। इस्म की डेफिनेशन हमारे सामने आ चुकी है, इसकी एग्जाम्पल्स हमारे सामने आ चुकी हैं, मजीद इसके मुतालिक हम जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि मैंने कल आपको बताया था कि अरबी ज़ुबान में जुमला फेल के बग़ैर भी बन सकता है, लिहाजा हम पहले इस्म पढ़ेंगे फिर उसके बाद फेल शुरू करेंगे, और इनके दरमियान में ही इस्म पढ़ते हुए और फेल पढ़ते हुए मुख्तलिफ हरूफ का मुताला करेंगे। अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होने वाला कोई भी इस्म मेरी समझ में नहीं आ सकता, मैं उसे ना तो जुमले में इस्तेमाल कर सकता हूँ, ना गुफ्तगू में ला सकता हूँ, ना तहरीर में ला सकता हूँ, जब तक मुझे उसके बारे में चार बातें मालूम नहीं होंगी। पहली बात तो ये ध्यान में रखिए कि चार बातें मुझे इस्म के हवाले से मालूम होनी चाहिए, तभी मैं उस इस्म को जुमले में इस्तेमाल कर सकता हूँ। अभी चार बातें हम पहले उर्दू के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। आपके सामने कुछ एग्जांपल्स मैं उर्दू की पहले लिख रहा हूं। उर्दू बोलने वाला पढ़ने वाला हर शख्स इस जुमले को बाखूबी समझ सकता है। एक लड़के ने महमूद को मारा, इस जुमले में काम हुआ है मारने का, और उस काम को करने वाला कौन है, एक लड़का। इसका मतलब है कि इस फेल का फाइल जो है वो एक लड़का है, और ये काम किस पर हुआ है, महमूद पर, यानी इस फेल का मफूल महमूद है। तो ये फेल, फाइल और मफूल, ये उर्दू के एतबार से हम सब लोग जानते हैं। एक जुमला और लिख रहा हूं, हामिद ने महमूद को मारा, इस जुमले में भी काम मारने का हुआ है, फाइल हामिद है
और मफूल महमूद है। लेकिन मुझे ये बताइए कि इन दोनों जुमलों में फ़र्क किस चीज़ का है? ये फ़र्क आपका इस्म नकरा और इस्म मारफा का है, यानी ये भी आपके इल्म में पहले से कुछ चीज़ें हैं। तो अरबी ज़ुबान में, अब मैं एक एक चीज़ साथ साथ आपको बयान भी करता चलूँगा कि अरबी ज़ुबान में भी हमें किसी इस्म को जुमले में इस्तेमाल करने के लिए उसके मारफा या नकरा होने के बारे में मालूम होना चाहिए। और ये चीज़ अरबी ज़ुबान में हम वुसत टॉपिक के तहत पढ़ेंगे। हमें इस्म की वुसत के बारे में मालूम होना चाहिए, और वुसत से मुराद है कि इस्म मारफा है या नकरा है। डिटेल से इंशाल्लाह ताला हम इनको पढ़ेंगे। अभी सिर्फ मैं इनका आपके सामने एक तारुफ पेश कर रहा हूँ। एक जुमला और आपके सामने लिख रहा हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि आप इस जुमले में से गलती निकालेंगे इंशाल्लाह ताला। दीवार गिर गया, ये क्या गलती है इसमें? दीवार गिर गई, ये मैंने गलती क्यों की? मुझे जुमला बनाना था जिसमें दीवार इस्म मैं इस्तेमाल करना चाह रहा हूं, लेकिन अब मुझे इस दीवार इस्म के बारे में पता नहीं कि उर्दू जुबान में इस इस्म दीवार का इस्तेमाल मुजक्कर होता है या मौनस होता, लिहाजा मुझसे ये गलती होगी। अगर मुझे मालूम होता कि दीवार को उर्दू जुबान में मौनस इस्तेमाल करते हैं तो मैं यहाँ जुमला लिखता दीवार गिर गई। तो अरबी ज़ुबान में भी बिल्कुल इसी तरह होगा, हमें इस्म के मुजक्कर या मौनस होने के बारे में पता होना चाहिए। और ये चीज़ अरबी ज़ुबान में हम जिन्स के टॉपिक के तहत पढ़ेंगे। फिर एक और जुमला आपके सामने मैं लिखने लगा हूं, दीवार गिर गई, या तो दीवारें गिर गई हो। अब ये गलती भी मेरे से क्यों हो रही है? मुझे लफ्ज दीवार इस दीवार की जमा के बारे में मालूम नहीं है। मैं यहां इस्तेमाल जमा का लफ्ज करना चाह रहा हूं लेकिन मुझे मालूम नहीं है, लिहाजा मेरे से गलती होगी। यानी मुझे अरबी जुबान में भी वाहिद, जमा, और फिर एक खास चीज अरबी जुबान में ध्यान में रखिएगा, तफसील से तो इंशाल्लाह ताला हम इसको पढ़ेंगे। अरबी जुबान में अदद तीन है, एक के लिए वाहिद इस्तेमाल किया जाता है, दो से जायद के लिए अरबी जुबान में जमा का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, जबकि दो के लिए, खास दो के लिए, जो कि ना अंग्रेजी में है ना उर्दू में है, एक लफ्ज मुसन्ना इस्तेमाल किया जाता है। डिटेल से इंशाल्लाह ताला हम जब टॉपिक पढ़ेंगे ये वाहिद जमा और मुसन्ना का उस वक्त देखेंगे, और इसको हम अदद के टॉपिक के तहत पढ़ेंगे। तो अरबी ज़ुबान में अभी तक जो बातें आपके सामने आई हैं वो ये कि तीन चीज़ें मैंने बयान कर दी, इस्म की वुसत के बारे में मुझे मालूम होना चाहिए, और वुसत से मुराद इस्म का मारफा होना या नकरा होना, इस्म की जिन्स के बारे में मालूम होना चाहिए, और जिनसे मुराद इस्म का मुजक्कर होना या मौनस होना, और इस्म के अदद के बारे में मालूम होना चाहिए, यानी इस्म का वाहिद होना, मुसन्ना होना या जमा होना। तो ये तीन चीज़ें मैंने आपको बता दी, और शुरू में मैंने आपको कहा था कि अरबी ज़ुबान में मैं किसी भी इस्म को उस वक्त तक सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सकता जब तक मुझे उसके बारे में चार बातें मालूम ना हो। अब चौथी बात की तरफ आते हैं, जो कि आप अल्हम्दुलिल्लाह पहले जुमले में ही समझ चुके हैं। मैंने आपसे पूछा था कि इस जुमले में फेल मारा, फाइल एक लड़का, और मफूल महमूद। इस तरह दूसरे जुमले में आपका फाइल हामिद और महमूद मफूल। जुमले में ये फाइल का पता होना और मफूल का पता होना, क्योंकि अगर ऊपर वाले जुमले को मैं थोड़ा सा तब्दील कर दूं, महमूद ने हामिद को मारा, तो आप देखेंगे कि इन दोनों जुमलों में हामिद और महमूद दोनों इस्तेमाल हुए हैं,
लेकिन दोनों अस्मा का स्टेटस दोनों जुमलों में मुख्तलिफ है। जो ये जुमला लिखा हुआ है, हामिद ने महमूद को मारा, इस जुमले में आपका फाइल कौन है? हामिद, महमूद आपका मफूल है। जबकि जो मैंने अब जुमला लिखा है, महमूद ने हामिद को मारा, इसमें हामिद भी इस्तेमाल हुआ है, महमूद भी इस्तेमाल हुआ है, लेकिन दोनों का स्टेटस चेंज हो गया। अब महमूद फाइल है और हामिद मफूल है। उर्दू में तो आप बड़ी आसानी से इस चीज को समझ लेते हैं, इसलिए कि हमारी अपनी जुबान है। कौन मारने वाला है, किसको मार पड़ रही है, मैं इनकी जगह भी तब्दील कर दूं तो आप बड़ी आसानी से पहचान लेंगे कौन फाइल है कौन मफूल है। लेकिन अरबी जुबान में जहन में रखिएगा कि हमें फाइल का पता होना और मफूल का पता होना, ये एराब के जरिए से पता चलेगा। तो चौथी चीज इस्म के बारे में जो मुझे मालूम होनी चाहिए वो है इस्म का एराब। अब मारफा नकरा, मुजक्कर मोनस, वाहिद जमा, इन हवालों से आप पहले से कुछ ना कुछ वाकफियत रखते हैं। एराब अरबी जुबान में एक नई चीज़ आपके सामने आई है, लिहाजा हम सबसे पहले इन चारों पहलुओं में से एराब को सबसे पहले देखते हैं, उसका मुताला करते हैं। एराब के हवाले से सबसे अहम बात जो आपने जहन में रखनी है वो ये है कि जेर जबर पेश एराब नहीं है। एराब अरबी जुबान का सबसे अहम तरीन वस्फ है। फिर सवाल पैदा होता है कि अगर जेर जबर पेश एराब नहीं है तो फिर एराब क्या है? एराब की हकीकत को समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स मैं आपके सामने बोर्ड पर लिखता हूं, इंशाल्लाह ताला बड़ी आसानी से आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तीन जुमले मैंने आपके सामने बोर्ड पे लिखे हैं, हामिद ने महमूद को मारा, महमूद ने हामिद को मारा और महमूद ने हामिद के भाई को मारा। पहले जुमले में काम मारने का मारने वाला हामिद, मार खाने वाला महमूद, दूसरे जुमले में काम फिर मारने का लेकिन अब मारने वाला महमूद हो गया और हामिद मार खाने वाला हो गया, तीसरे जुमले में फिर मारपीटी, मारने वाला महमूद लेकिन मार खाने वाला अब हामिद नहीं है बल्कि हामिद का भाई है। इन तीनों जुमलों में हामिद के मानी में कोई तब्दीली वाकई नहीं हुई लेकिन कुछ तब्दील जरूर हुआ है। क्या चीज तब्दील हुई है? उस इस्म हामिद का स्टेटस, उसकी पोजीशन, वो तब्दील हुई है। पहले जुमले में इस्म हामिद उस जुमले का फाइल था, दूसरे जुमले में हामिद उस जुमले का मफूल हो गया, तीसरे जुमले में हामिद ना फाइल है ना मफूल है बल्कि उसका जिक्र ज़िमनन आया है। अब इनमें से पहली दो एग्जांपल्स जो हैं उनको सामने रखते हुए मजीद इसकी क्लेरिफिकेशन करता हूं। मैंने दो जुमले आपके सामने बोर्ड पर और लिखे हैं, हामिद ने महमूद को मारा, महमूद को हामिद ने मारा। अब मुझे बताइए दोनों जुमलों के मफहूम में कोई फर्क है? मफहूम एक ही है। हालांकि मैंने क्या किया, हामिद और महमूद की जगह तब्दील कर दी लेकिन जुमले के मफहूम में कोई फर्क नहीं पड़ा। क्या अंग्रेजी जुबान में मैं ये जगह आसानी से तब्दील कर सकता हूं? मफहूम में फर्क पड़ता है, देखते हैं। हामिद की जगह मैंने महमूद रख दिया, महमूद की जगह हामिद रख दिया, मानी में फर्क पड़ा?
मफहूम चेंज हो गया। उर्दू में जगह मैंने तब्दील कर दी, मफहूम में फ़र्क नहीं पड़ा। अंग्रेज़ी में मैंने जगह तब्दील कर दी, मफहूम बदल गया। आपको कैसे पता चला इन दोनों जुमलों में कि इस पहले जुमले में भी हामिद आपका फ़ाइल है और दूसरे जुमले में भी हामिद आपका फ़ाइल? आपको कैसे पता चला? यानी आपने एक अलामत मुकर्रर की कि अच्छा, उर्दू ज़ुबान में आम तौर पर फ़ाइल के साथ ये ने का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लिहाजा ये ने लफ्ज़ जहाँ भी इस्म के साथ जाएगा हम उसे फ़ाइल ही तस्वुर करेंगे, और को का लफ्ज़ जो है ये आम तौर पे मफूल के साथ इस्तेमाल होता है, इसलिए ये को का लफ्ज़ जिस इस्म के साथ जाएगा उसे हम मफूल कहेंगे। जबकि अंग्रेज़ी में तरतीब अहमियत रखती है, उसमें ये को के लिए और ने के लिए कोई लफ्ज़ नज़र नहीं आ रहा आपको। अब अरबी ज़ुबान की अहम तरीन बात वो सुन लीजिएगा कि अरबी ज़ुबान में ना तो ने और को के लिए कोई लफ्ज़ है, कोई लफ्ज़ नहीं है, ने और को की अरबी आपको नहीं मिलेगी, और ना ही तरतीब की कोई अहमियत है। हाँ, कुछ रिस्ट्रिक्शंस होंगी जहाँ हम फ़ाइल और मफूल को अपनी अपनी जगह पर रखेंगे। इन तीनों जुमलों के एतबार से अब मैं इराब की डेफिनेशन आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। मानी की तब्दीली के बग़ैर इस्म की हालत की तब्दीली, जिसे हमने स्टेटस कहा, मानी की तब्दीली के बग़ैर इस्म की हालत की तब्दीली इराब की तब्दीली कहलाती है। अब ये जो जुमले मैंने आपके सामने लिखे, हामिद ने महमूद को मारा और महमूद ने हामिद को मारा, इनकी अरबी मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, तो इंशाल्लाह बड़ी आसानी से आप पहचान लेंगे कि ये कैसे हमें पता चलेगा कि ये फ़ाइल है और ये मफूल है। हामिद ने महमूद को मारा, वराबा हामिदुन महमूदन, और इसका उलट मफहूम देने वाला जुमला, वराबा महमूदुन हामिदन। अब आप देख रहे हैं कि जब हामिद जुमले में फाइल के तौर पे इस्तेमाल हुआ था तो उस पर मैंने दो पेश डाली थी, और जब हामिद जुमले में मफूल के तौर पे इस्तेमाल हुआ तो मैंने दो पेश की जगह पर दो ज़बर इस्तेमाल की। इसी तरह महमूद के हवाले से आप देख सकते हैं, महमूद जब मफूल के तौर पे था तो दो ज़बर के साथ इस्तेमाल हुआ था, और जब फ़ाइल के तौर पे आया तो दो पेश के साथ आया। आप कलिमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस कलिमा में आपको इस मोहम्मद मोहम्मदुन की शक्ल में नज़र आता है। फिर आप अज़ान में क्या कहते हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मदन। फिर आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, उसमें आप क्या कहते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन। अब इस्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप देख रहे हैं कि तीन शक्लों में इस्तेमाल हुआ है, लेकिन शायद आपने कभी गौर ना किया। अब तीनों जगह पर इस्म मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही है, ठीक। इस्म के मानी की तब्दीली के बगैर इस्म की हालत या उसकी शक्ल की तब्दीली इराब कहलाती। अब इस जुमले को वराबा हामिदुन महमूदन मैं एक और अंदाज से लिख रहा हूँ, आपने मुझे बताना है कि क्या अब जो मैं जुमला लिख रहा हूँ उसके मानी इस जुमले से मुख्तलिफ हैं या एक ही हैं। वराबा महमूदन हामिदुन, हाँ ये दोनों जुमलों के मानी एक ही हैं या मुख्तलिफ हो गए? एक ही है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने पहचान अब करनी शुरू कर दी कि वो दो पेश जो थे
वो हामिद के साथ ही हैं, अगरचे हामिद की जगह मैंने तब्दील कर दी लेकिन मफहूम में कोई फ़र्क नहीं है। तो जो मैंने कहा था कि अरबी ज़ुबान में ना तो ने और को के लिए कोई लफ्ज़ है। अब आप देख रहे हैं कि इसमें तीन अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, दो असमा हैं, एक हामिद, दूसरा महमूद और एक फेल इस्तेमाल हुआ है। और तरतीब का जहाँ तक ताल्लुक है वो भी आपके सामने है, मैंने तरतीब तब्दील करके दिखा दी, कोई मफहूम में फ़र्क नहीं पड़ा। तो इराब के बारे में जो दो तीन बातें मैंने आपके सामने की हैं उनको फिर जहन में ताज़ा कर लीजिए। पहली बात यह है कि अरबी ज़ुबान में इराब अहम तरीन वस्फ है। इराब के मानी ज़ेर ज़बर पेश के नहीं है, और इराब इस्म के मानी की तब्दीली के बग़ैर उसकी हालत या शक्ल की तब्दीली को हम इराब कहते हैं। अब जिस तरह हमने पढ़ा कि अरबी ज़ुबान में वुसत के एतबार से इस्म या तो मारफा होगा या नकरा होगा, जिन्स के एतबार से या तो मुजक्कर होगा या मोनस होगा, और अदद के एतबार से या वाहिद होगा या मुसन्ना होगा या फिर जमा होगा। इस एतबार से हम इराब के हवाले से भी उसको पूरा करते हैं। इराब के एतबार से इस्म तीन हालतों में से किसी एक हालत में आपको मिलेगा, चौथी हालत कोई नहीं होगी। इस्म की तीन हालतें ही हो सकती हैं, चौथी हालत कोई नहीं होती। जिस तरह वुसत के एतबार से दो है मारफा नकरा, कोई तीसरी चीज़ नहीं है। जिन्स के एतबार से मुजक्कर मोनस, तीसरी चीज़ नहीं है। अदद के एतबार से वाहिद मुसन्ना जमा, चौथी चीज़ नहीं है। लिहाजा इराब के एतबार से इस्म की तीन हालतें ही हो सकती हैं, चौथी हालत कोई नहीं होती। वो हालतें कौन कौन सी हैं वो मैं आपके सामने बोर्ड पर लिखता हूँ। इराब के एतबार से इस्म इन तीन हालतों में से किसी एक हालत में आपको कुरान मजीद में मिलेगा, या उसकी हालत हालत रफा होगी, या उसकी हालत हालत नसब होगी, या उसकी हालत हालत जर होगी, चौथी हालत उसकी कोई नहीं होगी। इस्म की बुनियादी हालत जिस हालत में हमें वो बिल्ट इन फॉर्म में मिलता है वो उसकी हालत रफा होती है। फिर किसी ना किसी वजह से इसम अपनी हालत तब्दील करता है, हालत नसब में जाता है या हालत जर में जाता है। कोई ना कोई वजह होगी जिस वजह से इसम अपनी हालत यानी इराबी हालत तब्दील करेगा। बग़ैर वजह के इसम ना तो आपको हालत नसब में नज़र आएगा ना हालत जर में नज़र आएगा। हाँ, बुनियादी हालत उसकी हालत रफ़ा होती है। अब इतना आपको अंदाज़ा दो एग्जांपल्स पिछली करने से यकीनन हो गया होगा कि आपने एक अंदाज़ा लगा लिया कि अच्छा, अगर किसी जुमले में किसी इस्म को मैं फ़ाइल के तौर पे इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो वो उसकी हालत रफ़ा होती है, और अगर मफूल के तौर पे इस्तेमाल करना चाहता हूँ तो वो हालत नसब होती है। ठीक, अब हम देखेंगे कि अरबी ज़ुबान में 85% असमा जिनके बारे में हमने बात की थी, 85% असमा ये वो असमा है जिन पर तनवीन आती है। ये वो असमा हैं जो तीन इराबी हालतों में तीन शक्लें इख्तियार करते हैं। तीन इराबी हालतें, तीन शक्लें, लेकिन उनकी तीन जो मुख्तलिफ शक्लें हैं उसमें तब्दीली बड़ी छोटी सी माइनर सी तब्दीली है, बड़ी आसानी से आप पहचान लेते हैं। उसके एग्जांपल्स मैं आपको पहले दे चुका हूँ। मसलन इस्म हामिद को ही ले लेता हूँ। हामिदुन, हामिदन, हामिदिन। हामिदुन हालत रफ़ा, हामिदन हालत नसब, हामिदिन हालत जर। तो इस्म हामिद आपको अरबी ज़ुबान में इन तीन हालतों में से या इन तीन शक्लों में से एक शक्ल में मिलेगा, और आप अल्हम्दुलिल्लाह इसको आप पहचान करनी शुरू कर दें। यानी पहला हमारा जो है टारगेट वो ये है कि हम असमा को कुरान मजीद से पहचानें। इंशाल्लाह ताला कल मैं आपकी प्रैक्टिस पहले ही करवाऊंगा, कुरान मजीद की एक सूरत के कुछ असमा मैं आपके सामने यहाँ बोर्ड पर लिखूंगा और आप खुद पहचानेंगे इंशाल्लाह ताला कि ये इस्म यहाँ पर हालत रफ़ा में इस्तेमाल हुआ है, हालत नसब में इस्तेमाल हुआ है या हालत जर में इस्तेमाल हुआ है। क्योंकि जो भी कायदा पढ़ेंगे उसकी साथ साथ एप्लीकेशन होती रहेगी, तो इंशाल्लाह ताला आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बेहतर से बेहतर होती जाएगी इंशाल्लाह ताला। अब एक बात मैंने आपको बता दी, आपका जहन माशाल्लाह साथ साथ काम कर रहा है कि आपने देख लिया कि इस्म को हालत रफ़ा में दो पेश के साथ, नसब में दो ज़बर और एक अलिफ ऐड किया गया, और हालत जर में दो ज़ेर के साथ ज़ाहिर किया जा रहा है।
अब मैं महमूद इस्म लिखता हूं, महमूदुन, हालत नसब इसकी महमूदन, हालत जारी इसकी महमूदिन। मोहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हालत नसब मोहम्मदन, और हालत जर मोहम्मदिन। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप इस काबिल हो गए हैं जो पहली मरतबा अरबी पढ़ रहे हैं, क्या वो बता सकते हैं कि हम कलिमा तैयबा में इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत रफा में इस्तेमाल करते हैं। हम जब अजान में इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हैं तो हालत नसब में करते हैं, और दुरूद शरीफ में जब हम इस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करते हैं तो हालत जर में करते हैं। इस्म के मुख्तलिफ हालतों में रफा नसब जर इन तीन मुख्तलिफ हालतों में होने की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। हालत रफा में होने की एक बुनियादी वजह आपके सामने आ चुकी है कि बिल्ट इन हालत उसकी हालत रफा होती है। हालत रफा में होने की और भी वजूहात होंगी, जैसे कि फाइल के तौर पर इस्तेमाल होगा तो हालत रफा में होगा, मफूल के तौर पर इस्तेमाल होगा तो हालत नसब में इस्तेमाल होगा, और ना फाइल होगा ना मफूल होगा तो उसका ताल्लुक किसी इस्म के साथ कायम किया गया होगा, या कुछ हरूफ से पहले ऐसे आएंगे जो उसको हालत जर में ले जाएंगे तब वो हालत जर में जाएगा। अब ये जो तीनों एग्जांपल्स मैंने आपको दिए हैं कलिमा की, अजान की या दुरूद शरीफ की, इसमें बात एक जहन में रखिएगा कि लाजमी नहीं है ये कि आपको जब भी कोई इस्म हालत रफा में मिले तो वो फाइल ही होगा। मैंने आपको बताया कि इस्म की तीनों हालतों की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। एक वजह उसमें से यह है कि इस्तेमाल होता है तो हालत रफा में इस्तेमाल होता है, लिहाजा आप अब इसको इस तरह कनेक्ट करने की कोशिश कीजिएगा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मोहम्मद इस्म जो है फाइल है, वहां कोई फेल का जिक्र नहीं हुआ, ध्यान रखिएगा, वहां सिर्फ ये बात है, एक जुमला है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, ठीक। इसी तरह हालत नसब में जो कान में आप इस्तेमाल करते हैं वहां वो मफूल के तौर पर इस्तेमाल नहीं हुआ। ये जो मैंने आपको बात की है, फिर दोहराता चलूं कि इस्म की मुख्तलिफ इराबी हालत होने की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, इसमें से एक वजह आपको पता चल गई है कि फाइल के तौर पे होगा रफा में और मफूल के तौर पे होगा तो हालत नसब में इस्तेमाल होगा। बाकी वजूहात इंशाल्लाह ताला वक्त के साथ साथ आपको पता चलती चलेंगी। और वो जो मैंने बात आपसे कल कही थी कि आपने कंपेरिजन अपना जरूर करते रहना है कि कल आपको क्या मालूम था, आज आपके इल्म में क्या इजाफा हुआ है। हाँ जी, अब मैं कुछ मजीद असमा की प्रैक्टिस आपको करवाता हूँ। मस्जिदुन, इस इस्म की हालत नसब आप खुद बोलेंगे इंशाल्लाह ताला, क्या बनेगी? मस्जिदन। हालत जर क्या होगी? मस्जिदिन। अब मस्जिद का दरवाजा होता है जिस तरह आपके कमरे का एक दरवाजा है, तो दरवाजे को अरबी जुबान में बाबुन कहते हैं, बाबुन। ये हालत रफा होगी, हालत नसब क्या होगी इसकी? बाबन, बाबिन। एक चीज आप नोट कर रहे हैं कि ये अस्मा जो मैं आपके सामने बोर्ड पर लिख रहा हूं, इन अस्मा में हालत नसब में दो जबर के बाद एक अलिफ मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, यह अरबी जुबान का कायदा है। यह 85% अस्मा है जो तीन इराबी हालतों में तीन शक्लें इख्तियार करते हैं। अब अगर मैं आपको इन अस्मा का नाम बता दूं तो इंशाल्लाह ताला आपको इनका नाम याद करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। इन अस्मा को जो कि 85% हैं, तीन हालतों में तीन शक्लें इख्तियार करते हैं, मुनसरिफ अस्मा कहा जाता है। आपने मुनसरिफ के मानी क्या हैं इसके चक्कर में भी नहीं पढ़ना, टर्म्स हर सब्जेक्ट में इस्तेमाल की जाती हैं और हम शाज़ी टर्म्स
के मानी के चक्कर में पड़ते हैं, हम बस याद कर लेते हैं। मैंने तरीका ये इख्तियार किया यहाँ पर कि पहले आपको बात समझा दी जाए, बात समझाने के बाद जब कंसेप्ट क्लियर हो जाए तो फिर उसका नाम जो कि एक मुश्किल टर्म में आपके सामने आएगा वो बता दिया जाए, तो अब आपके लिए ये नाम याद करना मुश्किल नहीं होगा। बजाय इसके कि मैं पहले कहूँ कि अब हम मुनसरिफ असमा पढ़ेंगे तो वो मुनसरिफ लफ्ज़ सुनते ही एक बोझ सा जहन पे पहले ही आ जाता है और फिर बात इतनी जल्दी समझ में नहीं आती। अब अल्हम्दुलिल्लाह आपको समझ में आ गया कि अरबी ज़ुबान में 85% असमा ऐसे हैं जो तीन एराबी हालतों में तीन शक्लें इख्तियार करते हैं, इनको मुनसरिफ असमा कहते हैं और इन असमा की एक अलामत है जिससे आप इन्हें पहचानते हैं। पहचान लेंगे अलामत क्या है इनकी, माशाल्लाह। इन असमा की अलामत है तन्वीन, चाहे दो पेश आए चाहे दो जबर आए चाहे दो ज़ेर आए। तो मुनसरिफ असमा की अलामत क्या है, तन्वीन। तन्वीन किन असमा की अलामत है, मुनसरिफ असमा की तादाद कितनी है, 85% असमा को क्या कहते हैं, 85% असमा तीन एराबी हालतों में कितनी शक्लें इख्तियार करते हैं, तीन एराबी शक्लें इख्तियार करने वाले असमा की अलामत क्या है, तन्वीन किन असमा की अलामत है, मुनसरिफ असमा किसे कहते हैं, वो असमा जो तीन हालतों में तीन शक्लें इख्तियार करते हैं और इनकी अलामत तन्वीन है। ठीक, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह एक मोमिन बंदे की अलामत नमाज है, आपने मुनसरिफ असमा को पहचानना है तन्वीन से और एक मोमिन बंदे को आपने पहचानना है नमाज से। ये हो ही नहीं सकता कि मुनसरिफ इस्म पर तन्वीन ना हो, और ये हो ही नहीं सकता कि बंदा मोमिन हो और नमाज ना पढ़े। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, और आप ने फरमाया आखिरी वक्त आप की ज़ुबान मुबारक पे जो अल्फाज थे वो क्या थे, असला असला असला, नमाज ना छोड़ना। अब अगर दावा है हमारा मोमिन होने का मुस्लिम होने का तो ज़रा चेक करें कि अलामत है, बहुत ज़रूरी, नमाज के बग़ैर बंदा जो है वो मोमिन नहीं। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका वनतूबु इलैक।